मुझे 24 घंटे इस ट्रेडमिल मशीन पर वॉकिंग करते हुए बिताना है। मेरे एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया कि ये वाला चैलेंज लो, जो कि मुझे लगता है बहुत मुश्किल होने वाला है। यहाँ 100 कांच की बोतलें, हर 2 घंटे में एक बोतल पे निशाना लगाना है। अगर तुम्हारी किस्मत अच्छी हुई तो कुछ इनाम मिलेगा, वरना सजा तय। तुम्हारी पहली सजा है 10 गुना तेज हवा का प्रेशर। ये हवा मुझे जोर से धक्का दे रही है, मैं कहीं गिर ना जाऊं। ओ नहीं, ये क्या, मैं तो बुरी तरह चिपक गई इससे। कितना हरामी है ये इंसान, इस पे गोंद लगा रखा है। मेरे कपड़े भी फट गए। दोस्तों, मैं अभी तक 4